आज से ही दिन जो दिन भारत रचिथिला इतिहास भारतीय क्रिकेट रे आरंभ होइथिला नुआ जुग कारण आज दिन में भारत जीतिथिला प्रथम विश्वकप आउ कहानी हेउछि विश्वकप 1983 वेस्टइंडीज इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट विश्वकप आरंभरू एही टीम क्रिकेट जगत में निजर दबदबा रखिथिले 1975 1979 विश्वकप जीति वेस्टइंडीज विश्व क्रिकेट रे निजर शक्ति प्रदर्शन कर सारिथिला हेले 1983 विश्वकप रे एमिति हेबो ताहा केही केबे भाबी पारि नथिले कारण 1983 विश्वकप पूर्व भारत दुईटी विश्वकप खेली मात्र गोटे ही मैच रे विजयी हुई पारिथिला हेले 1983 रे भारत एमिति खेलिथिला जहा समस्तंकु चमकाई दैथिला भारत दुर्दश वेस्टइंडीज को हराई विश्व विजेता बनिथिला 1983 जून 25 तारिख भारतीय क्रिकेट पई एही दिन चिरस्मरणीय कारण एही दिन भारत हातेइथिला तार प्रथम क्रिकेट विश्वकप 1983 विश्वकप जेबे इंग्लैंड छाती ऊपर छिड़ा होई विजय बाना उड़ाइथिला भारत कपिल देव नेतृत्वाधीन भारतीय टीम सेतेबेलर शक्तिशाली वेस्टइंडीज दल को चितपटांग करथिला एही वर्ष परठू भारतीय क्रिकेट आरंभ होइथिला गोल्डन जुग 1983 मसीहा जून 25 तारिख स्थान इंग्लैंड लॉर्ड्स स्टेडियम दिनिकिया विश्वकप फाइनल मैच थाए आ फाइनल मैच रे मुहांमुही होइथांती डिपेंडिंग चैंपियन वेस्टइंडीज और भारत एही मैच रे विजयी होबा पई दुई दल पक्षरु चलिथाय रणनीति फाइनल मैच रे वेस्टइंडीज दलर पल्ला भारी थाए कारण से ही समय बेस शक्तिशाली टीम थिला वेस्टइंडीज गत दुईटी विश्वकप टाइटल मध्य निज नारे कर सारिथिला जहाँकि भारतीय टीम पई बड़ चिंतार कारण थिला मैच आरंभ होइथिला एही मैच रे टॉस जीति इंडीज दल प्रथमे बोलिंग करबाकू निष्पत्ति नेथिला तेणु बैटिंग करिथिला भारत दल रे कपिल देव सुनील गाभास्कर महेंद्र अमरनाथ को भली खेलाड़ी थाई मध्य भारत विफल होइथिला कारण सामना रे थिला शक्तिशाली वेस्टइंडीज दल टीम इंडिया पक्षरु श्रीकांत 38 अमरनाथ 26 और संदीप पाटिल 27 रन करथिले फल दल में 54 ओभर 183 रन कर ऑल आउट हो जाते 184 रन विजय लक्ष्य वेस्टइंडीज टीम किछि भी नथिला कारण दल में थिले विभान रिचार्ड्स जे कि वेस्टइंडीज को एकाकी विजय कराइबार दक्षता रखिथिले समस्ते भाबी सारिथिले वेस्टइंडीज एही मैच जीति हैट्रिक विजेता बनिबो हेले पूरा अंक बदलाई देइथिला भारतीय बोलिंग विभाग वेस्टइंडीज दल बैटिंग आरंभ करिथिला एते कम विजय लक्ष्य थिबारु दृढ़ आत्मविश्वास नहीं खेलुथांती इंडीज खेलाड़ी प्रथम विकेट जीवा परे बैटिंग पई आसीथिले विभान रिचार्ड्स 2 ରୁ 3 ओभर धीमा खेलिबा परे निजर आक्रमणात्मक रूप देखाइथिले जा कपिल देव को चिंतारे पकाइथिला कारण दलर प्रमुख बोलर मदन लाल भी तांको आगरे महंगा साब्यस्त होइथिले या परे रिचार्डसन को पई होइथिला रणनीति शेषरे रिचार्डसन 33 रन करी मदन लाल को बॉल रे आउट होइथिले या परे भारतीय बोलर को चमत्कार बोलिंग आगरे धराशयी होई जाइथिला इंडीज दल 52 ओभर खेली 140 रन रे ऑल आउट होइथिले वेस्टइंडीज दल भारत ही मैच को 43 रन जीति नहीं और बनी जाइथिला क्रिकेट विश्वकप विश्व विजेता। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।